क्या आपने कभी सोचा है कि ये गंढमरी हिचकी आखिर आती क्यों है? तो सुनो, जब हमारा डायाफ्राम यानी वो मसल जो सांस लेने में मदद करता है, अचानक सिकुड़ जाता है, तो फेफड़ों में हवा झटके से जाती है और उसी वक्त हमारी वॉइस बॉक्स की आवाज की डंडी बंद हो जाती है, जिससे हिक की आवाज आती है। मतलब हिचकी असल में हमारी बॉडी का छोटा सा ग्लिच है, पर यह बताती है कि हमारा सिस्टम कितना कॉम्प्लेक्स और इंटरेस्टिंग है। ऐसे ही मजेदार सवालों के जवाब चाहिए तो फॉलो कीजिए